अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक-ठाक होंगे, खुश होंगे। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी टिप, एक ऐसी रेमेडी लेके आई हूँ कि आप लोग हैरान रह जाएँगे। बहुत ही अच्छी है, बहुत ही अमेज़िंग है और बहुत ही काम आने वाली है। आप लोगों ने स्किप नहीं करना, छोटी-सी वीडियो है, जल्दी से आपने इसको वॉच करना है। ये है जी, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी जो हमारे गले में बहुत ज़्यादा रेशा आ जाता है, खाँसी आ जाती है, बलगम की वजह से हमारी छाती जो है ना वो इतनी दर्द करती है। बच्चों को जो खांसी है ना वो बहुत ज़्यादा आती है और सीने में इस तरह से ना रेशे की वजह से, खांसी की वजह से जकड़न आ जाती है, गला हमारा बंद हो जाता है और हमें सांस लेने में भी काफ़ी जो है ना वो मसला आ जाता है। तो हम लोग आज आपके साथ शेयर करेंगे कि जी हमने क्या करना है, कौन सी मैंने आपके साथ रेमेडी शेयर करनी है जिससे हमारी जो है ना फेफड़े, आपको पता है खांसी कर कर के ना बस इतना दर्द करते हैं कि बस आज तो आपने बस तमाम मसाइल का हल जो है ना वो मैंने आपको बता देना है। यहाँ पे जी पैन मैंने लिया है, इसमें मैंने डाल देना है 1 गिलास के बराबर पानी और इसमें मैंने थोड़ा-सा ये देखें गुड़ जो है ना तकरीबन 10 ग्राम या 15 ग्राम जितना आपको टेस्ट अच्छा लगता है आपने इसमें डाल देना है। बहुत ज़्यादा आपने ऐड नहीं करना। तो यहाँ पे जी इसको हमने करना है अच्छे से मेल्ट। बहुत ही अच्छी अमेज़िंग रेमेडी है, आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है। और जी इसको हमने इस तरह से ना गुड़ को अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्लेम मैंने ऑन कर दी हुई है। अब हमने इसमें क्या करना है जी, ये है हमने सब्ज़ इलायची का पाउडर, वो मैंने 1 टेबलस्पून जो है ना टीस्पून मैंने भर के डाल दिया है। और यहाँ पे जो काली मिर्च का पाउडर मैंने 1 टीस्पून डाल दिया है और काला नमक मैंने 1 टीस्पून डाल दिया है। अजवाइन मैंने हाथ से क्रश करके वो भी मैंने 1 टीस्पून इसमें ऐड कर दी है। अब सारी चीज़ों को हमने पकाना है इतना कि ये थिक हो जाए और पानी जो है ना वो कम रह जाए और ये अच्छा सा ना हमारा मजून टाइप जो है ना वो बन जाएगा। तो यहाँ पे जी हमने इसको पकाना है, ये देखें इतना पकाना है कि इसका कलर जो है ना वो देखें चेंज हो गया है, काला हो गया है। और हमने जो है ना इसको जलाना नहीं, हमने मीडियम लो हीट के ऊपर इसको हमने पकाना है। इसकी ये देखें थिकनेस देखें आप, इसकी थिकनेस जो है ना इतनी होनी चाहिए क्योंकि बिल्कुल आपने हार्ड नहीं करना। जब हम इसको चूल्हे से उतारेंगे ठंडा होकर ये जो है ना हार्ड हो जाएगा। तो आपने क्या करना है जी, इसको आपने निकाल लेना है किसी बर्तन में, किसी बाउल में या किसी भी जार में आपने इसको भर के रख लेना है। और आपने जो क्या करना है जी, सुबह या शाम के टाइम दोनों टाइम आपने जो है ना 1 टीस्पून इसको जो है ना वो खा के ऊपर से नीम गर्म पानी आपने पी लेना है। और ख़ास तौर पे जो है ना बच्चे बच्चे जो है ना तकरीबन 10 साल से ऊपर तक के बच्चों को भी आप दे सकते हैं क्योंकि बच्चे जो है ना वो भी खांसी कर कर के खुश्क खांसी होती है या रेशा होता है या बलगम, जो भी आपके गले में, सीने में जो भी टेंशन परेशानी है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आप लोगों ने इसको ज़रूर ट्राई करना है। और अगर आपको जिसको बीपी का मसला जो है ना मसला है, जो बीपी हाई हो जाता है, वो जो है ना वो अपने डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक जो है ना इसको यूज़ कीजिएगा। तो यहाँ पे ये देखें जी, मैंने इस तरह का जो है ना ये बना लिया है और मुझे इतनी ज़्यादा खांसी थी तो मुझे काफ़ी जो है ना फ़र्क पड़ा है। इस वजह से मैंने कहा चलिए आप लोगों के साथ शेयर करते। बच्चे जो है ना वो खांस खांस के उनका बुरा हाल हो जाता है और बड़े जो है ना वो भी खांसी कर कर के उनकी पसलियाँ, उनके रेशा जो है ना गले में आ जाता है और